दोस्तों अगर आपके पास भी सैमसंग का A04 है और दोस्तों उसमें टाइपिंग प्रॉब्लम आ रही है, ऑटो टाइप हो रहा है, ऑटो स्पेसिंग है, T9 ऑप्शन दोस्तों ऑन है, यानी कि आप टाइपिंग कर रहे हैं तो उसमें आपको प्रॉब्लम फेस करना पड़ रही है। दोस्तों टाइपिंग को आपने कैसे सेट करनी है, कीबोर्ड टाइपिंग को आसान सी सेटिंग बताऊंगा दोस्तों। आपने अपने मैसेजेस में आ जाइए या व्हाट्सएप पे कहीं पे आपने कीबोर्ड ऑन कर लेना है। देखिए दोस्तों मेरे पास कीबोर्ड ऑन हो चुका है। हम कुछ भी टाइप नहीं करेंगे, जस्ट देखिए सामने आपको सेटिंग्स मिल जाएगी। अपने सेटिंग्स में आ जाना है। यहाँ पे दोस्तों आपने इस वाले ऑप्शन को बंद कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपने मोड टाइपिंग में आना है, ऑटो स्पेसिंग को ऑफ कर देना है, वापस आना है दोस्तों। यहाँ से आप इसको भी ऑफ कर देंगे। दोस्तों आपके कीबोर्ड की टाइपिंग जो है 100% परफेक्ट वर्क करेगी। दोस्तों वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल है तो लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम न्यू वीडियो के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।